प्यारे बच्चों, गुड मॉर्निंग। आज हम लोग एक नया कविता पढ़ने जा रहे हैं जिसका नाम है द सोलिटरी रीपर। आइए इसका पहला स्टेंजा और हिंदी मीनिंग को समझने की कोशिश करते हैं। Behold her single in the field, you solitary highland lass, yon solitary highland lass, reaping and singing by herself. Stop here or gently pass. Alone she cuts and binds the grain and sings a melancholy strain. Oh, listen, for the vale profound is overflowing with the sound. अर्थ को समझते हैं। Behold her, देखो उसे, सिंगल इन द फील्ड, खेत में अकेली, योन सोलिटरी हाईलैंड लास, वह अकेली पहाड़ी लड़की, रिपिंग एंड सिंगिंग बाय हर सेल्फ, अकेली बैठकर धान काट रही है और गा रही है। स्टॉप हियर, यहां रुको, और जेंटली पास, और धीरे से आगे बढ़ो। अलोन शी कट्स एंड बाइंड्स द ग्रेन, अकेली फसल काट रही है और बांध रही है। एंड सिंग्स अ मेलंकली स्ट्रेन, और एक उदास गीत गा रही है। ओ लिसन, सुनो, फॉर द वेल प्रोफाउंड, यह गहरी घाटी, इज ओवरफ्लोइंग विद द साउंड, उसकी संगीत के गूंज से गूंज रही है। नेक्स्ट स्टेंजा को हम लोग पढ़ते हैं। विल नो वन टेल मी व्हाट शी सिंग्स, परहैप्स द प्लेंटिव नंबर्स फ्लो, फॉर ओल्ड अनहैप्पी फार ऑफ थिंग्स एंड बैटल्स लॉन्ग अगो, और इज इट सम मोर हम्बल ले, फैमिलियर मैटर ऑफ टुडे, सम नेचुरल सोरो, लॉस और पेन दैट हैज बीन एंड मे बी अगेन। अर्थ है, इसका मतलब है, विल नो वन टेल मी व्हाट शी सिंग्स, क्या कोई मुझे नहीं बताएगा वह क्या गा रही है। परहैप्स द प्लेंटिव नंबर्स फ्लो, फॉर ओल्ड अनहैप्पी फार ऑफ थिंग्स, शायद यह उदास तराने, फॉर ओल्ड अनहैप्पी फार ऑफ थिंग्स, पुरानी दुखद दूर की बातों के लिए बह रहे हैं। एंड बैटल्स लॉन्ग अगो, या बहुत पहले हुए युद्धों के बारे में। और इज इट सम मोर हम्बल ले, फैमिलियर मैटर ऑफ टुडे, या यह कोई और साधारण गीत है। फैमिलियर मैटर ऑफ टुडे, आज की सरल जानी पहचानी बात हो सकती है। सम नेचुरल सौरो, के प्राकृतिक दुख, लॉस नुकसान, और पेन या पीड़ा, दैट हैज बीन जो पहले हो चुका है, एंड मे बी अगेन और फिर हो सकता है। इसका तीसरा स्टेंजा को हम लोग देखते हैं। Whatever the theme, the maiden sang as if her song could have no ending. I saw her singing at her work, and over the sickle bending, I listened motionless and still, and as I mounted up the hill, the music in my heart I bore long after it was heard no more. Whatever the theme, विषय चाहे जो भी हो, maiden sang, पागल कर देने वाला गीत, as if her song could have no ending, उस लड़की ने ऐसा गाया मानो उसके गीत का कोई अंत ना हो। I saw her singing at her work, मैंने उसे काम करते हुए गाते हुए देखा। एंड ओवर द सिकल बेंडिंग, दरांती पर झुकी हुई, हसुआ लेकर झुकी हुई। I listened
मोशनलेस एंड स्टिल, मैं शांत और ठहर कर सुना। एंड एज आई माउंटेड अप द हिल, और जैसे ही पहाड़ी पर चढ़ा, द म्यूजिक इन माई हार्ट आई बोर, वह संगीत मेरे दिल में बस गया। लॉन्ग आफ्टर, बहुत देर तक, इट वॉज हर्ड नो मोर, जब वह सुनाई देना बंद हो गया था। तो प्यारे बच्चों, इस कविता को लिखे हैं विलियम वर्ड्सवर्थ ने। अगर आपको मेरा एक्सप्लेनिंग, मेरा पढ़ाना समझ में आया होगा तो प्यारे बच्चों वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और कमेंट भी कर दीजिए और सब्सक्राइब भी कर लीजिए।